वाला हूँ फार्म ट्रैक्टर को गाइस, जिसके अंदर तो 8 टायर्स लगे हैं और ये बहुत ज्यादा भारी भरकम होती है। देखते हैं कि क्या ये टर्बोजेट फैन से बच के निकल पाएगी या फिर नहीं। ठीक है, मैंने इसको चढ़ा दिया है ऊपर। भाई साहब देखो काफी आराम से चढ़ चुकी है। ओके, ब्रिज के ऊपर से अभी मैं इसको लेके जाने वाला हूँ गाइस। देखो अभी थोड़ी दूर पे ये आ चुकी है ब्रिज के ऊपर। ओ, और काउंटिंग स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, देखो गाइस यहाँ पे टर्बोजेट फैन ऑन हो चुका है, पर हमारी जो ट्रैक्टर है बिल्कुल भी नीचे नहीं गिर रही है क्योंकि इसका वेट काफी ज्यादा है। ओ तेरी भाई, देखो बच के निकल